दोस्तों जैसे जैसे हम लोगों का मोबाइल पुराना होता जाता है वैसे वैसे हम लोगों के मोबाइल का साउंड बहुत ही कम होने लगता है, जिसके कारण हम लोग कोई भी वीडियो या म्यूजिक सुनते हैं ना तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होते रहता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप अपने मोबाइल के साउंड को कैसे इंक्रीज़ किया जाता है वो बताने वाला हूँ। दोस्तों चैनल पर नए हैं तो आप सबसे पहले मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं इस चैनल पर टेक्निकल वीडियो लेकर आते रहता हूँ। और साथ ही साथ इस वीडियो को भी दबा के लाइक कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों एक वीडियो बनाने के लिए काफ़ी ज़्यादा मेहनत करना पड़ता है, तब जाकर आप लोगों के लिए एक वीडियो बनकर तैयार होता है। तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं वीडियो की तरफ। दोस्तों अपने मोबाइल के साउंड को इंक्रीज करने के लिए दोस्तों हम लोग क्या करना होगा, अपने मोबाइल के प्ले स्टोर से एक एप्लीकेशन को अपने मोबाइल के अंदर इंस्टॉल करना होगा, जिसके थ्रू ही हम अपने मोबाइल के साउंड को इंक्रीज कर पाएंगे। तो दोस्तों हम लोग क्या करना है, सिंपली सर्च बार में यहाँ पर हम लोग को साउंड बूस्टर लिखकर सर्च कर देना है। जैसे ही साउंड बूस्टर लिखकर सर्च करेंगे ना तो एक से एक एप्लीकेशन हम लोग के सामने देखने को मिल जाएगा। पर दोस्तों हम लोग को थोड़ा स्क्रॉल करना है और नीचे आना है। नीचे हम लोग को साउंड बूस्टर वाले इस एप्लीकेशन को अपने मोबाइल में इंस्टॉल करना है, क्योंकि इसी एप्लीकेशन के थ्रू हम अपने मोबाइल के साउंड को जितना चाहेंगे उतना बढ़ा पाएंगे। तो सबसे पहले मैं इस एप्लीकेशन को अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेता हूं, जिसके बाद आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बताएंगे। तो अब ये एप्लीकेशन मेरे मोबाइल में इंस्टॉल हो रहा है, आप लोग भी इस एप्लीकेशन को अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लीजिए। दोस्तों इस एप्लीकेशन की रेटिंग का बात करें तो इसको 4.5 का रेटिंग मिला हुआ है और 1 करोड़ लोगों ने इस एप्लीकेशन को डाउनलोड भी किए हुआ है। तो ये काफ़ी अच्छा एप्लीकेशन है। अब चलिए एप्लीकेशन को ओपन करते हैं। दोस्तों फर्स्ट बार इस एप्लीकेशन को हम लोग ओपन करेंगे ना तो यहाँ पर वार्निंग का एक नोटिस हम लोग को देखने को मिल जाएगा। दोस्तों ये साउंड संबंधी वार्निंग है। अगर हम लोग ज़्यादा साउंड करेंगे ना तो हो सकता है हम लोग का स्पीकर भी फट सकता है। तो ओके पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर अलाउ परमिशन हम लोगों को दे देना है। अब दोस्तों यहाँ पर हम लोगों को साउंड बूस्टर का यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ से हम अपने साउंड को इंक्रीज कर सकते हैं, जितना चाहेंगे उतना इंक्रीज कर सकते हैं। यहाँ पर एड भी देखने को मिल सकता है, क्योंकि ये फ्री वाला एप्लीकेशन है तो एड देखने को मिल सकता है। सबसे पहले मैं अपने साउंड को 8% पर रखता हूँ। अब चलिए टेस्ट करके आप लोगों को दिखा देता हूँ कि साउंड इंक्रीज हुआ है कि नहीं। अब चलिए साउंड को बूस्ट करते हैं, 8 से 16 चाहे 18 कर देते हैं, 18%। अब मेरे मोबाइल का साउंड सुनिए। अगर आप और बढ़ाना चाहते हैं आप अपने हिसाब से साउंड को इंक्रीज कर सकते हैं। चलिए मैं यहाँ पर 25% पर सेट करता हूँ और फिर से आप लोगों को साउंड सुनाता हूँ। तो आप लोग देख सकते हैं जितना परसेंट यहाँ पर हम अपने साउंड को इंक्रीज कर रहे हैं ना उतना ज़्यादा साउंड मेरे मोबाइल में बढ़ रहा है। तो इस तरीके से आप अपने मोबाइल में अपने हिसाब से साउंड को इंक्रीज कर सकते हैं। आई होप दोस्तों कि आप लोगों को यह वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर कर दीजिएगा, ताकि वो भी इस ट्रिक को सीख सके और अपने मोबाइल के साउंड को इंक्रीज कर सके। फिर से मिलेंगे नए टेक्निकल वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।